आमतौर पे सर्दी खांसी जुकाम होना ये तो बहुत ज़्यादा नॉर्मल और फ्रीक्वेंट सबको बना रहता है। लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी के दौर में हैं तो इस दौरान अगर आपको खांसी सर्दी जुकाम हो जाती है तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपकी प्रेगनेंसी हिल जाती है और आपकी प्रेगनेंसी जब ठीक नहीं चल पाती है ऐसे में गर्भस्थ शिशु को कहीं ना कहीं दिक्कत हो जाती है, क्योंकि आप अपना खुद से अच्छे से ध्यान नहीं रख पाती है, कहीं ना कहीं इरिटेट होने लग जाती है। प्रेगनेंसी चल रही होती है तो ऐसे में आपको कोई भी दवाई उठा के नहीं खानी होती है। प्रेगनेंसी में फूक फूक के कदम रखने होते हैं, क्या खाना है क्या नहीं खाना है इस चीज का आपको अच्छे से पता होना चाहिए। सेल्फ मेडिकेशन इस दौरान प्रोहिबिटेड होता है, आप कोई भी दवाई अपने से नहीं लीजिए।